अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। गाइस मैं भी अच्छा हूँ। गाइस जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था मेरी छुट्टियाँ पड़ गई है। मैंने बाबा को बोला बाबा यार कल फ्राइडे, आप वर्किंग डेज आपके ख़त्म हुए, कल आपका लास्ट डे, तो प्लीज़ आप मुझे कैटल फार्म लेके चले। शायद कल बाबू मुझे लेके चले, मैं भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। इतनी बड़ी बड़ी वहाँ पे गायें आएगी और अच्छे अच्छे जानवर, आपको पता होगा वहाँ पे इतने बड़े बड़े जानवर होंगे और हैवी बुल्स भी आई हुई होगी और बहुत बड़ी बड़ी काउस भी आई हुई होगी। मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ, बहुत बड़ी बड़ी आई हुई होगी। जब आएगी तो मैं आप लोग वहाँ पे हैवी काउस भी आई हुई होगी। जब मैं जाऊँगा तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। Stay tuned with us.
है।